तो दोस्तों अगर आप किसी प्लेन में बैठे और वो क्रैश होने वाला है तो आइए जानते हैं आपको क्या करना चाहिए। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि वो गेंद की तरह क्रॉल कर कर खुद को संभाल लेंगे, पर ऐसा नहीं होता है। इसके बजाय आगे की ओर सर झुकाकर अपने सर को ढककर नीचे की तरफ झुक जाना चाहिए, जिससे यह आपके महत्वपूर्ण अंगों को सुरक्षा करने में मदद करेगी, जिससे आप कुछ देर तक संभल सकते हैं। आगे की ओर झुकने से आप अपने रीढ़ की हड्डी पर प्रभाव बल को भी कम करते हैं, जिससे खतरनाक परिस्थिति के दौरान आप बच सकते हैं।